हमें बहुत कुछ मुफ्त में देती है, बस फ़र्क सिर्फ इतना है कि हम उनकी कदर करते हैं या नहीं। तो हमें उनकी हमेशा कदर करनी चाहिए, जो भी हमें नेचर से मुफ्त में मिले। तो मुझे मिला है ये प्लांट, ये एक सब्जी है। और देखिए जब ये ग्रोथ हो रहा था तो मैंने सोचा कोई खरपतवार है, फिर मैंने सोचा ग्रोथ होने देते हैं, देखते हैं क्या निकलता है। तो ये बहुत ही तेज़ी से डेवलप करते गए। तो फिर मैंने यहाँ पर सर्च किया तो देखा कि ये एक तुरई का प्लांट है जिसमें तुरई की सब्जियां लगती हैं। और मैं सोच रही थी पता नहीं सब्जियां लगेंगी कि नहीं, लेकिन इसमें सब्जियां लग चुकी हैं। पहले फ्लावरिंग हुई, फ्लावरिंग के बाद इसमें देखिए छोटी छोटी तुरई लग चुकी है। अभी ये बड़ी भी होंगी, इसकी सब्जियां भी बनती है और इसी का लूफा भी बनता है जिसे हम एज ए स्क्रबर यूज़ करते हैं। देखिए